वेलकम बैक टू माय चैनल इस कोलकाता क्वीन शिल्पी और मैं हूँ शिल्पी। तो आज की जो मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत ही फ़नी होने वाली है ये वीडियो। तो चलिए वीडियो को। तो एक फ़नी भी चैलेंज है। तो आज की जो चैलेंज है वो है नोज़ स्नीजिंग की, और वो मैं करूँगी नोज़ ब्लोइंग। तो पहले मैं करूँगी नोज़ स्नीजिंग और उसके बाद मैं करूँगी नोज़ ब्लोइंग सब ट्राई करूँगी। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात तो मैं ज़रूर बोलना चाहती हूँ, जो मेरे चैनल पे नए हो, चैनल को किए नहीं हो सब्सक्राइब, तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब और उसके साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल कर देना। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियोज़ डालूंगी आपके पास तुरंत उसकी नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम करेंगे सीजनिंग। तो मैं 3 ट्रिक्स से ये करूँगी, तो देखते हुए मेरे सीजनिंग होते कि नहीं। और मैं उसके बाद करूँगी नोज़ ब्लोइंग। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग और फनी वीडियो होने वाली है। तो चलिए वीडियो को हम एंड तक देखते हैं। पहले मैं
तो मैं इस तरह से नोज़ ब्लोइंग ट्राई करूँ, इससे ज़्यादा मेरे नहीं मैं कर पाई। तो चलिए आज की वीडियो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नई कोई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।